देखिए दोस्तों, इसने जल परी का कॉस्ट्यूम पहनकर कैसे सबको धोखा दिया। दरअसल मोदी जी गरीबों के लिए एक कंपटीशन रखते हैं और बोलते हैं जो भी 2 घंटे में सबसे सुंदर जलपरी बनकर दिखाएगा उसे मैं 51 लाख रुपए साथ ही एक बड़ा सा घर दूंगा। तो क्या इतना सुनते ही ये लड़की बहुत ही खुशी हो जाती है और घर जाकर अपनी बहन के साथ जलपरी वाला कॉस्ट्यूम बनाने लगती है। तो क्या यह 51 लाख रुपए साथ ही एक बड़ा सा घर जीत पाएगी? पर वह देखने से पहले रोटियां आसमान से नहीं गिरती। वह बाप बहुत मेहनत करता है, तो उस प्यारे बाप के लिए एक लाइक करके सब्सक्राइब कर देना। पत्थर दिल वाले कृपया दूर ही रहे। साथ ही यह इमोजी प्यारे पापा के लिए कमेंट कर देना। और देखो लास्ट में इसने सुंदर सा जलपरी वाला कॉस्ट्यूम बनाकर कंपटीशन जीत जाती है।